बढ़ल एटा खाइमी ए भलिया माहौल केवल गाँव में मिलियो नहीं कि छेली जाउथिबे गाई गोरु जाउथिबे रास्ता रे कौन तैयारी चलची आलू परोटा केते पीस केते पीस 5 टका हेतिबो आ 5 टका कौन मिसी 40 टका यादरे आलू धनिया पत्र कंचा लंका मसला बेचुना पत्र मसला हेछि अच्छा आ ये खाली अटा दळा हेछि आ लूण पड़ी की आ तम दही रे चीनी पड़ी छे आ मु खाला दही रे नून पड़ी छे तम दी जन चीनी पड़ी हां भजो तमर चीनी तो ओके आ मोर नून हमें मीठा लगा हम चीनी खाओ हमें खट्टा मीठा नहीं आइदर खट्टा और मीठा आइदर मीठा और नूनिया आलू पराठा और दही मेड बाय मम्मी एक नंबर बढ़ल एटा खाइमी आ इटा होचे बढ़ल गछ माने ई गछ जन फली थला बढ़ल इटा इटा इनो एका फली छे घरे जन गछ छे आ हेटा याद आमे हम खा ये बढ़ल पश्चिम ओडिसा रे आ एठी हेरा नौवा आत्तो भी कहंती नौवा भी कहंती ये आत्तो और नौवा हरी मीठा लागे भुवनेश्वर बाजार टिके अधिक पैसा पड़ो नहीं कि भुवनेश्वर बाजार टिके अधिक पैसा पड़ो किंतु आम एमती बाड़ी गछ गछर तोड़ आ खाओ केनता लागछ बढ़ल बढ़िया लागछ हमें हिंद तो घिनी करे खाइछ नौवा भी बढ़िया लागछ आत्तो बढ़ल नौवा जहा कुओ आत्तो कुओ बढ़ल कुओ नौवा कुओ नौवा कौन इंग्लिश में कौन जाना कस्टर्ड एप्पल तो जहाँ भी हो भाई भारी टेस्टी यही सब जिन बजार बिक्री हुए ना मोर किनिया पे इच्छा हुए घर बाड़ी रे एमती अच्छी तोलिकी खाईदवा कथा किणिकी पुणी एत टका दे खाइब से मुझे केवे किणेनी मंदिर कुआरे बाहरलो बाहरलु बुली घूमी घूमी ये भलिया माहौल केवल गाँव में मिलियो नहीं कि छेली जाउथिबे गाई गोरु जाउथिबे रास्ता रे यार मजा ही अलगा जी चोरिया पे जाइथो से सकाळु जीवो चोरी चोरी से आसो दिन 3टा 4टा रे डर लगुची आउ डर लागिबनी काहे लगी डर लगुची मारी मुडा देले गाड़ी के ए सेमा होजन देखना सेमा ताका रास्ता जाजो देख सेरेला हुड़ी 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 हमें को हुड़ी ये जो जंगल जो गाई चोरिया पे चोरवा लगी जाय हां बिना पैसा रे सेवन दिन दाम पेट पूरा खाइबे ये जो स्कूल भांगी दिया छी नुआ करा होची कोठा ये जो स्कूल देखा होची स्कूल घर एबेटे नुआ स्कूल पूर्व जो खाली जगह होची खाली जगह रे स्कूल थिला जेतल मु हमें ओडिसा आस्तिलु हे के देख बालुरी हां बालुरी ए मु देखि पाले
ନବଖଣ୍ଡ ମାନେ ଆମ ସୁରୁ ତ ସବୁବେଳେ ସୁନ୍ଦର ଦେଖୁଛ ନା ଇଏ ଆମ ସୁରୁ ହାय ତମେ ଇଏ କରୁଛ ବ୍ଲଗ କରୁଛ ଭଲି ଖାଇ କହିଥାନ୍ତୁ କି ବ୍ଲଗ ହେଲେ ମୁଁ ଆଉ ଗୋଟେ ଷ୍ଟାଇଲ ମାରିକି ହାଇ କରୁଛି ଆଚ୍ଛା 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 ଓଡ଼ିଆ ଘରେ ଗୋଟେ ପରମ୍ପରା ରହିଛି ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ଘରକୁ କେହି ବନ୍ଧୁବାନ୍ଧବ ବା କୁଣିଆ ଆସୁଛନ୍ତି ବା ସାଙ୍ଗସାଥି ବି ଆସୁଛନ୍ତି ତେବେ ପାଣି ଦେଇକି ଗୋଡ଼ ଧୋଇବାର ଗୋଟେ ପରମ୍ପରା ଅଛି ଏ ପରମ୍ପରା ଧୀରେ ଧୀରେ ହଜିଗଲାଣି କିନ୍ତୁ ଏବେ ବି ଏ ପରମ୍ପରା ରହିଛି ସୁରୁ ଘରେ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଏ ପରମ୍ପରା ଦେଖିଥିଲୁ ସୁରୁଙ୍କର ଯା ପାଣି ଲୋଟାରେ ଆଣିକି ଆମକୁ ଦେଇଥିଲେ ଆଉ ଗୋଡ଼ ଧୋଇବା ପାଇଁ କହିଥିଲେ ଭାରି ମଜା ଲାଗିଲା ଓଡ଼ିଆ ସଂସ୍କୃତି ଏବେ ବି ବଞ୍ଚି ରହିଛି ତାହା ଜଣାପଡ଼ିଲା କେମିତି ଟେକି ତାର ଅଧା ଓଡ଼ିଆ मना कला पर भी शुरू एते सारा जिनिस करे छी हमें बहुत तरतर भी अछु एत लगी खाई करिया ने जाओ बाहर आपको कहती भल पाइबा हमें खाइबार प्लान भी नथला कारण घरे प्याज रसुण खाऊना तो आमे टोटली खाइबार प्लान नथा शुरू तो जानला कि हमें प्याज रसुण खाइबार नहीं तो सेतबेले सांगे सांगे सी अरुआ भात डाली बिना प्याज रसुण सब रोसई आपको कहती अनकंडीशनल लव बोधे से भल पाइबा आम ये पलि आस सुरु को देखले आज भी लागे से सेमती छुआ अच्छी कि से छुआ ना बड़ हो गलानी दुईटा छुआर माँ हो सारा 7 वर्ष तले आम देखाई से छुआ था एवं तो से बहुर दायित्व तुलाऊँच समय मिलला सुरु घर को आसलु समय बीतलु एबे जीवार बेल समस्त को विदाय दे आमे भी बाहरिलु सुरु घुरु बहुत तरतर है कि तरबरिया है कि आसिया पड़ा कारण आमको गोटे बेलू पहुँचबार था जगन्नाथ नुआपड़ार जो जगन्नाथ मंदिर अच्छी से पहुँचार था बहुत तरबरिया है आसलु फाइनाली मंदिर पहुँची जाइए हाँ पहुँची गलु टे दर्शन करमु टे इन अटकमु आउे भोग नहीं करी घर के एबे जीवा मंदिर दर्शन करदे ये आकाश दीप संध्या महाप्रभु को पाखु दीप आसला परे ये दीप एमती एमती जाकि ऊपर को जीव एटा होची अन्नभोग आम चुई खाऊची मो आ कोनी जानू तमे चलुच बही जाली दौच यहाँ रेमाल डैम आम एरिया सबुठारु बेस्ट अट्रैक्शन पार्क
भी अच्छु रेमाल डैम रे आम अंचल रेमाल कना रे रेमाल रेमाल हाँ ल ह दुईटा ना रेमाल हाँ आम अच्छु रेमाल डैम रे अल तुम तुम रेमाल रेमाल डैम हाँ भाविली कि अंधार हो गलानी आउ फोटो वीडियो बेसी कैप्चर करी हबनी तो मु देबू कहली कि अनेक समय ना फोटो वीडियो अपेक्षा खाली आखिरी भी प्रकृति देखियो मजा टी अलगा हाँ बहुत मजा माने तुम आखि देखो जिते सुंदर दिस तुम जिते मत तो लगसी कि तुम जिते दामी मोबाइल की कैमरा जहाँ भी रखी तुम आखिरे जेन जिनिस के देखिक कैप्चर करब मोबाइल आउ कैमरा भी फेल मारी होला ଯିବା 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 टाटा कर बाय बाय कर बाय बाय जा जा चलो बाय बाय से खाता कान से अनु नहीं ଯିବା चलो ଯିବା गोटे बैग रे नहीं जाओ रेडी कर बैग रे नहीं जाओ गोटे बैग खाली मुंडा खोल दे के बाकी चेन दे देना हमें छुट्टी सरला चल लो हमें टाटा कुटी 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 तारा अनु की मो कोन भाई सकाळ बाहर चुई आ टाइम हबो बा टाइम हबो बा सियाडे बापा टाइम हबो टाइम टाइम जानि पाइला तमे जा बोली आमे भी जीवा आमे भी गाड़ी रे ऊपर पछुरी धरजी ना ना जीवा चलो 3 दिन रा छुट्टी सरला एबे बाहरिया कर्म क्षेत्र को नहीं बापा बापा ये छाड़िया को ना थोरनी बापा ई भाई की जोर लगे छी जीवा हां से आगे गुडु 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 छुट्टी सरला गाँव रू एबे बाहरी भी गलु न जिमु फिर ऑफिस अच्छे 2 बजे तो फिर एज यूजुअल डेली रूटीन जनता एटा ही लाइफ जो 3 दिन छुट्टी मिलला लागला कि बहुत कम मिलला बहुत जल्दी सरी गला घरे केमती टाइम ही पड़ेला जानला पड़ला बस मजा लागे घर को जितले आसु मजा लागे कहीं जाओ कि नहीं जो घरे रहले का तो बरिपाल हो बा बलांगीर हो परिवार सहित समय बितावर मजा थाए आम जेहतु 2 जन जॉब रे थाओ तो 2 जन को सेतिकी टाइम मिले नहीं बट जितनी टाइम मिले आम चेष्टा करूँ कि फैमिली सहित टाइम स्पेंड करने तो मुझे सब देवू कहे कि जिते टाइम मिलूँ बलांगीर टाइम स्पेंड कर आ मत भी जो भल लगे तो आम भी पलि आसु 2 जन बरिपाल को तो ये वीडियो रे आम देखी कि गाँव में केमी पूजा चली केमी सब खाया पिया कर मस्ती कलु गाँव में केनता थी हमर लाइफ ऑफिस सेन तो भुवनेश्वर रे ऑफिस घर घर ऑफिस एकना सरी आसी खाना पीना ये से ऑफिस चलो ऑफिस सरला से लाइफ सरला बट इन आउ टिके अलगा लागसी आउ ये हमर आउ एक जीवन आउ एक जगह जो आम टाइम स्पेंड करि परछु ए वीडियो रे भी आम बहुत भल भल कथा नुआ नुआ कथा शिखेलु किछि पश्चिम ओडिसा रो भाषा जहाँ जहाँ आप शिखन निश्चय कहे कमेंट बॉक्स निश्चय लिखे ये वीडियो तो निहाती आपको भल लगी और चैनल सब्सक्राइब नहीं करते सब्सक्राइब करदे और बेल आइकन की क्लिक करदे सो दैट आम वीडियो अपलोड कले नोटिफिकेशन जीवा जिते जल्दी आप पहुँचे ना आप भी जापर आम लाइफस्टाइल आप सहित केते मिक्स होची से कल्चर केते मिक्स आप भी जापर नहीं के ताले बस यही कथा को ये रखुचु आज ब्लॉग को ये बाय बाय।